मैं हूं अबू बकर साफ़ी फ्रॉम बाबूसर टॉप। आज मंगल का दिन है, 3 अक्टूबर है। इस वक्त बाबूसर टॉप पे लाइव स्नोफॉल जारी है। इस वक्त आप देख सकते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लातदात रुदोसलाम मेरे और आपके प्यारे तसून तमन्मोन आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असाब पर। जी अज़ीज़ दोस्तों, इस वक्त जो आप मनाज़र देख रहे हैं ये बाबूसर टॉप के हैं और अब से चंद लम्हे पहले हैं कि अचानक से काली कटाएँ छाई हैं और बर्फ़बारी शुरू हो गई है। और यहाँ से लाइव अपडेट हमें दे रहे हैं अबू बकर साफ़ी भाई। अभी सुनते हैं उन्हीं की ज़ुबानी कि इस वक्त वहाँ पर क्या कंडीशन है और अचानक से ये क्यों तब्दीली हुई है और क्या कुछ होने वाला है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अबू बकर साफ़ी फ्रॉम बाबूसर टॉप। आज मंगल का दिन है, 3 अक्टूबर है। इस वक्त बाबूसर टॉप पे लाइव स्नोफॉल जारी है। इस वक्त आप देख सकते हैं ऊपर पहाड़ों पे भी हल्की हल्की बर्फ़ पड़ चुकी है और अभी यहाँ जो बाबूसर टॉप जो मेन बाज़ार वहाँ भी बर्फ़ स्टार्ट हो चुकी है और सयाहों की काफ़ी तादाद यहाँ आज पहुँची हुई है। आप लोग देख सकते हैं इस वक्त एंजॉय कर रहे हैं बर्फ़ से और काफ़ी ज़्यादा तादाद में लोग यहाँ आए हुए हैं। ये देखो ऊपर जिप लाइन पे भी गए हुए हैं, लोग एंजॉय कर रहे हैं। जिप लाइन से भी, यहाँ की सर्दी से भी एंजॉय कर रहे हैं और यहाँ की जो स्नोफॉल है लाइव उससे भी लोग एंजॉय कर रहे हैं। आप लोग देख सकते हैं इस वक्त मौसम, अगर मौसम की बात की जाए तो मौसम बिल्कुल ज़्यादा ठंड नहीं है। उससे अक्टूबर की बनिस्बत ठंड काफ़ी कम है आज और बाकी स्नोफॉल जारी है, हवा बंद है जिसकी वजह से ठंड काफ़ी कम है। ठीक है, बाकी जो आप लोग देखें ऊपर पहाड़ों पे काफ़ी सफ़ेदी पड़ चुकी है बर्फ़ की और लोग जिप लाइन से एंजॉय कर रहे हैं। यहाँ की चाय पकौड़े और इसके यहाँ के जो होटल्स हैं, चाय है, कॉफ़ी है, पकौड़े हैं, उनसे लोग एंजॉय कर रहे हैं और काफ़ी ज़्यादा जोश और खरोश के साथ जो है ना लोग एंजॉय कर रहे हैं। ये आगे गई जा रहे हैं। अभी सिकरदू में अभी ये मेला लगने वाला है 6 से 8 तक। सरफंगा रैली जो जीप है वहाँ तक। ठीक है, बाकी जो लोग आना चाहें, जो लोग लाइव बर्फ़ देखना चाहते हैं वो लोग, उनसे रिक्वेस्ट है वो लोग आ जाएं, जल्दी आ जाएं। यही दिन है बर्फ़ लाइव देखने के लिए। बाबूसर टॉप पे आपको लाइव बर्फ़ मिल जाएगी और उसके बाद ठंड मिल जाएगी, सर्दी मिल जाएगी। जो लोग आना चाहें मोस्ट वेलकम। थैंक यू। जी दोस्तों, अबू बकर साफ़ी भाई ने लाइव अपडेट आपको बाबूसर टॉप से दी है और हमने अपने टाइटल में लिखा है क्या वाकई ज़लज़ला आने वाला है। तो ये जनाब बिल्कुल 2-3 से 2 अक्टूबर तक पेशन गोई थी और अभी मैं मुख्तलिफ़ चैनल पे देख रहा हूँ कि मज़ीद वो लोगों को डरा धमका रहे हैं कि पता नहीं क्या होने वाला है। और हमने भी इसीलिए अब टाइटल में दिखाया है कि अगर कटाह छा गई है तो नॉर्मल की रूटीन है। ये भी एक चैनल ने लिखा है जी अचानक सी बादल छा जाएंगे, कटाएँ छाएँगी, कोई इस किस्म की सिचुएशन हो जाएगी। कुछ भी नहीं है। अगर ज़लज़ले ने आना हुआ तो कोई ऐसा पैमाना नहीं है जो कि पहले से आपको बता दे कि फ़लाँ जगह और फ़लाँ वक्त पे इतना ज़लज़ला आना है। ये तो मेरे रब की अपनी हिकमत है। कब कहाँ क्या हो ये किसी को नहीं पता होता है। कुछ चीज़ें आती होती हैं कि जो कि इल्म के मुताबिक बताई जा सकती हैं, लेकिन उसके मुताबिक भी ये नहीं बताया जा सकता कि ज़मीन के अंदर होने वाली तब्दीली जो सी है उसका आउटपुट क्या होगा और कहाँ पे ज़लज़ला आएगा, ये बताना मुमकिन नहीं है अभी तक। लिहाजा ये इसे अफवाही समझें, इसे बहुत ज़्यादा अपने ऊपर तारीख करने की ज़रूरत नहीं है। बहैसियत मुसलमान हमारा ये अकीदा है कि ज़िंदगी और मौत रब के हाथ में है और जिस दिन जाना है उस दिन फिर जाना है, वो बदल नहीं सकती है। लिहाजा अब तौबा इस्तग़फ़ार करें, अपने गुनाहों की माफ़ी मांगें और अपनी ज़िंदगी जो सी है वो जारी व सारी रखें। बाबूसर टॉप पे भी आप इस वक्त देख रहे हैं कि बर्फ़बारी का आगाज़ हो गया है और नॉर्मल रूटीन में ऐसे ही होता है कि बाबूसर टॉप पर गूगल अगर आपको बिल्कुल मौसम साफ़ ही बता रहा हो तो इस तरह के एकदम से बादल छाते हैं, हल्की सी बर्फ़बारी होती है, कभी तेज़ हो जाती है और यूँ ये सिलसिला चलता रहता है। जैसे अबू बकर साफ़ी भाई ने आपको बताया कि यही वो दिन है जब आप लाइव स्नोफॉल आकर यहाँ पर देख सकते हैं। तो जो दोस्त लाइव स्नोफॉल देखना चाहते हैं वो ज़रूर और जाएँ वहाँ देखें। और इसके साथ साथ उन्होंने ये भी बताया कि सफरंगा कोल्ड डेजर्ट कार रैली के साथ साथ बाइक रैली भी जो सी है वो 6 से 8 तक शुरू होने वाली है। तो उसके सिलसिले में भी लोग जा रहे हैं, तो इंशाल्लाह एक अच्छी एक्टिविटी देखने को मिलेगी बाबूसर टॉप।
फ़िलहाल तक खुला है, अभी तक कोई इस तरह की बंदिश का इम्कान नहीं है। चे जाए कि कोई बहुत ज़्यादा हालात ऐसे हो जाते हैं कि बर्फबारी बहुत ज़्यादा हो जाती है, फिर बाबूसर टॉप बंद हो जाएगा। फ़िलहाल बाबूसर टॉप ओपन है और लोग यहाँ से सफ़र करते हुए आगे की जानिब जा रहे हैं। इजाज़त दें। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। अल्लाह हाफ़िज़।